नमस्कार, हिना क्विक फिट योगा में आपका स्वागत है। क्या आप भी परेशान हैं गैस की प्रॉब्लम से? क्या आप भी परेशान हैं कब्ज की प्रॉब्लम से? क्या आप भी परेशान हैं वात, पित्त और कफ जैसे दोषों की प्रॉब्लम से? तो ये वीडियो है आपके लिए। वीडियो को अंत तक देखिए, स्किप ना करें। एंड प्लीज़ यदि आप चैनल में नए आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन फॉर न्यू वीडियोस। बेल आइकन को दबाना ना भूलें। इस चैनल पर मैं फिटनेस से रिलेटेड नॉलेजेबल वीडियो अपलोड करती रहती हूँ। चलो शुरू करते हैं और देखते हैं हमें क्या करना है जिससे हम इन सभी दोषों से मुक्त कर सकते हैं खुद को और इन सभी प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं और भी बहुत सारे फ़ायदे आपको बताने वाली हूँ, तो वीडियो को अंत तक देखें। चलो शुरू करते हैं। कुंजल क्रिया यानी वमन धौती। कुंजल क्रिया पानी से की जाने वाली हठयोग की क्रिया है। इसे खाली पेट पानी पीकर उसे बाहर निकालना होता है। इस क्रिया से कंठ से लेकर अमाशय तक का शुद्धिकरण होता है। इस क्रिया को करने से कब्ज, पित्त, कफ, गैस आदि रोगों से मुक्ति मिलती है। यह क्रिया सुबह करना सबसे अच्छा होता है। सुबह उठकर 2 से 3 लीटर पानी गर्म करें। उसमें आप 1 से 2 टीस्पून नमक भी मिला सकते हैं और नॉर्मल गर्म पानी भी पी सकते हैं। उसके बाद पानी को तब तक पीते जाना है जब तक कि आपका स्टमक यानी कि आपका अमाशय फुल न भर जाए। जब पानी से पेट फुल भर जाए तो स्वतः वमन यानी कि उल्टी करने का मन होने लगता है। इस क्रिया को करने से हमारे लीवर, हार्ट और हमारे इंटेस्टाइन यानी कि आंतों को बहुत लाभ मिलता है। इस क्रिया से हमारा मन और शरीर बहुत अच्छा महसूस करने लगता है। वमन धौती से वात, पित्त, कफ आदि से होने वाले सभी रोग दूर हो जाते हैं। गैस, विकार, कब्ज आदि पेट संबंधी रोग समाप्त होकर पेट साफ रहता है और पाचन शक्ति बढ़ने लगती है। इसके साथ साथ वमन धौती करने से सर्दी, जुकाम, खांसी, दमा, कफ आदि समस्याएं दूर हो जाती हैं और इस क्रिया को करने से मुंह, जीभ, दांतों से संबंधित रोग भी दूर हो जाते हैं। लेकिन याद रखें, जिन भी लोगों को हार्ट की प्रॉब्लम है, हाई ब्लड प्रेशर रहता है, लो ब्लड प्रेशर या फिर गले से संबंधित, फेफड़ों से संबंधित या लीवर से संबंधित कोई प्रॉब्लम है तो वो इस क्रिया को ना करें। प्रेगनेंसी के दौरान भी इस क्रिया को ना करें क्योंकि महिलाओं को गले में जलन से संबंधित प्रॉब्लम, एसिडिटी, गैस या खट्टे डकार से संबंधित समस्या होती रहती है। 2 से 3 लीटर पानी पीने के बाद जब पेट भरने लगे तो आपको वमन करने का मन होने लगेगा। तो आगे की ओर झुकें, अपनी तर्जनी और मध्यमा को अपने गले में डालें और उल्टी करने की कोशिश करें। जब तक पानी निकलना बंद न हो जाए तब तक उंगली मुंह में डालकर वॉमिट करने की कोशिश करते रहें। इस क्रिया को तब तक करते जाएं जब तक पेट का पानी अधिक से अधिक बाहर न निकल जाए। यदि कुछ पानी पेट में रह भी जाए तो इसमें चिंता की कोई बात नहीं है। कुंजल क्रिया करने के बाद थोड़ा आराम करें और भोजन में हल्का भोजन या फिर खिचड़ी का सेवन करें। भोजन अच्छे से चबाकर खाएं। मसालेदार भोजन और जंक फूड से बचें। वमन धौती करने से गैस, एसिडिटी, कब्ज, खट्टे डकार या फिर गले में जलन से संबंधित प्रॉब्लम बहुत जल्द दूर हो जाती है।
इसके साथ साथ यह क्रिया हमारे पेट के साथ साथ हमारी भोजन नली की भी सफाई करती है और हमारे पाचन तंत्र को बेहतर काम करने लायक बनाता है। इसके साथ साथ यह क्रिया हमारे लीवर, हार्ट, इंटेस्टाइन यानी आंतों के लिए भी बहुत लाभकारी है। तो इस तरह से हम वमन धौती यानी कुंजल क्रिया को करते हैं, जो बहुत ही इजी और इफ़ेक्टिव क्रिया है। इसमें हमें सिर्फ 2 से 3 लीटर गुनगुना पानी पीना होता है, जो हमें बहुत सारे लाभ देती है और हमारे आमाशय से लेकर मुंह तक की सफाई करती है।